Hi friends, myself Rajesh Kumar. Come to my YouTube channel Technical Raj Mechanical World. Today I will discuss about domestic refrigerator. आज मु संपूर्ण ओडिया रे बुझेबी कि आम जो घरे अच्छी रेफ्रिजरेटर तार पार्ट्स कौन ता कंपोनेंट जतिक अच्छी ता सब काम कौन पूरा डिटेल्स कहबी। प्रथम आम जानी नवा तार मेजर पार्ट्स विषय। प्रथम पार्ट्स नाम है कंप्रेसर, सेकेंड हूँ कंडेन्सर, थर्ड रिसीवर, फोर्थ एक्सपेंशन भाल्व, फिफ्थ हूँ इवापोरेटर। आम जाना आम कंप्रेसर विषय। कंप्रेसर एमती गोटे जिनस जहाँकि कंप्रेस कै आम जानी कि आमर इंजिन रहा इंजिन ने कौन कर कंप्रेस कंप्रेस कलापर आमर जेकोसी फ्यूएल इंजेक्ट होची इंजेक्ट होगापर फायर हो जहाँफल कि आमर कौन हो क्रांकशाफ्ट बुलूँ क्रांकशाफ्ट द्वारा फ्लाई व्हील लगी फ्लाई व्हील घूरिया सहित सहित आम व्हीकल मूव करुँची से आम जाना कि ये कंप्रेसर काम कौन। तो कंप्रेसर लगी गोटे पिस्टन, क्रांक, कनेक्टिंग रड, इनलेट भाल्व अच्छी, आउटलेट भाल्व अच्छी। तार काम कौन ना आम जो रहा रेफ्रिजरेंट आमर बेसिकली फ्रिज यूज हुए रेफ्रिजरेंट काम कौन जमीती आम गाड़ी रे फ्यूएल पड़े कौन हम ना इंजेक्ट होची वर्किंग करुँची से आम रेफ्रिजरेंट माध्यम आम कूलिंग करवा क्या ना गोटे सब्सटेंस को जेकोसी गोटे सब्सटेंस को आम कूलिंग करवा। तापर आम जाना कंडेन्सर विषय। कंडेन्सर ये गोटे वर्ड आस माने कौन ना कंडेन्स करिया माने ठंडा करवा। किए ठंडा हम ना रेफ्रिजरेंट आमर ठंडा हम केमी हम आग को कहि। तापर नेक्स्ट जावा आम रिसीवर पाखु। रिसीवर रिसीवर काम कौन ना आम जो रेफ्रिजरेंट आसूची सी स्टोर होठी ना रिसीवर। तापर आस आमर एक्सपेंशन भाल्व। एक्सपेंशन भाल्व कौन करना आम रेफ्रिजरेंट फ्लोटा को कमे दूची तार प्रेसर टाक कमे दूची। आस आमर इवापोरेटर। इवापोरेटर कौन ना आम जो रेफ्रिजरेटर रहा रेफ्रिजरेटर जो भीतर पार्ट्स जहाँकि आम सब इक्विपमेंट रखुँच कि आमर सबुज पनीपरिया हो कि आमर ठंडा हो जेकोसी जिन रखुँच जो चैम्बरटा को आम इवापोरेटर भाव नहीं जाना तार वर्किंग आम जाणी रखा आम रेफ्रिजरेंट कौन कौन सब रही जहाँकि आम डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर यूज करुँच। देख R011 एंड R012 बे आम कौन कर R134A यूज कर कहीं ना आम देखिले R012 यूज कले आमर बॉडी प्रति बहुत असुविधा होमिति कि बहुत प्रकार रोगर सम्मुखीन होती मोस्टली कॉमन यूज कर कौन R134A रेफ्रिजरेंट भाव। तापर जीवा आम कौटी ना वर्किंग। वर्किंग यार है आसवा कौटी ना आमर कंप्रेसर पाखक कौटी कंप्रेसर। मेनली कंप्रेसर काम कौन कही कंप्रेस कर क्या कंप्रेस कर ना रेफ्रिजरेंट को एटी आम गोटे सब्सटेंस को कूलिंग करवा कौन अच्छी लो प्रेशर एंड लो टेम्परेचर वेपर रेफ्रिजरेंट। आम जानते वेपर कौन ना गोटे वाटर सपोज एग्जांपल ऑफ वाटर को आम कौन कर ना 100 डिग्री सेल्सियस हिट देला से कौन हुए ना गैसियस अवस्था को जाए से आम वेपर कहते। मेनली ये मेनली लाटेंट हिट आब्जर्व करुच्ची किए ना रेफ्रिजरेंट केमिति करुच्ची सेटा मु कहिबी। प्रथम देख एटा होची हमर कोन ना इवापोरेटर। इवापोरेटर हमर रेफ्रिजरेंट आसुची कौन है ना लो प्रेशर एंड लो टेम्परेचर वेपर रेफ्रिजरेंट है आसुची। आसला परे पशुची क्या भितर ना कंप्रेसर भितर एटी कंप्रेसर काम कौन ना इनलेट भाल्व ओपन होची ओपन हेले आमर आसूची आमर इनलेट भाल्व ओपन होची केमिति ना आमर पिस्टनटा मूव करची आको आम करेन्ट सप्लाई देइचंदी बुझिपार ना नहीं आमर एटू करेन्ट सप्लाई देउछंदी जाफल कि पिस्टनटा मूव होची जेतेले पिस्टनटा तळକୁ आसूची सेतेले इनलेट भाल्वली ओपन होची जाफल कि आमर जो एटा वैक्यूम क्रिएट होची एटी कहूची ना वैक्यूम क्रिएट होची जाफल आमर ए जो आमर रहिला रेफ्रिजरेंट आ भितर इनलेट होची तापरे आमर पिस्टन ऊपर को जाउची जेतेले कोन होची ना कंप्रेस हो जाउची जाफल कि आमर रेफ्रिजरेंट रो प्रेशर इनक्रीज होची टेम्परेचर भी इनक्रीज होची। साधारण कथा जमीती आमर जेकोसी जिनस को आम प्रेसराइज कले से कौन हम ना टेम्परेचर इनक्रीज हो सहित प्रेशर भी आमर इनक्रीज हम आमर कौन हो आउटलेट भाल्व ओपन हो रेफ्रिजरेंट कौन कर आउटलेट भाल्व देकी जाऊँगी कौटे ना आमर कंडेन्सर पाखक क्या पाखक कंडेन्सर पाखक। एटी मेनली कंडेन्सर काम कौन
ना ये कंडेन्स करियो माने ठंडा करियो काहाकू ना रेफ्रिजरेंट को केमिति आमे जानिचंती कि सब बेले गोटे जिनस हाई टेम्परेचर रु लो टेम्परेचर को जाए केमिति ना सब सपोज आमर बॉडी रो तापमात्रा अधिक अच्छे सेठी आमे कौन करे मुंडरे पानी पटी दउचंदी जाफल कि आमर कौन होची मुंडटा धीरे धीरे ठंडा होची काहेकि ना आमर सब जानचंदी हाई टेम्परेचर रु लो टेम्परेचर को फ्लो हुए कौन हीट बुझी पड़ला ना नहीं तापर एठी आमर देखो मु रेड चिन्ह दे देछि एति पर्यंत मैक्सिमम से कौन करिवो ना हीट हेकी हीटा कौन करिवो रिजेक्ट करि नथिवो तापर धीरे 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 कौन हबो कंडेंसर रे से ठंडा हबो ठंडा हला परे से जीव कोटी की ना रिसीवर पाखु कोटी की रिसीवर गति तो तुम देखिथिबो रेफ्रिजरेटर पछपटर गोटे जाली टाइप रो लागि थाए सेटा को हमें कंडेंसर कहंती बुझी पड़ला ना नहीं हो नेक्स्ट आमे जिबा रिसीवर रिसीवर काम कौन ना रिसीव करिवो काकू ना रेफ्रिजरेंट को एटी जो हाई प्रेशर लो टेम्परेचर लिक्विड रेफ्रिजरेंट हेकी आसला कहीं लिक्विड होगा ना आमर ये हिटा को इजेक्ट करदेला जहाँफल कि आमर ये भेपरटा लिक्विड रे परिणत होगला ये स्टोर हम कौटी ना रिसीवर आसिक स्टोर है कौन कर प्रेसरटा को डिक्रीज कर केमी ना आम जानी जो बनलिस्ट थ्योरम मैंने पढ़ी कौन ना भेंचुरीमीटर डिजाइन कराई जहाँफल एरिया आर कौन अच्छी बड़ अच्छी या एरिया छोट अच्छी जो या एरिया यही बाटे देखिए फ्लो हम ये एरिया कमी जाइए मैंने प्रेसर कमी जाए जानते आ एरिया बढ़ीगले प्रेसर बढ़ीज कि एरिया कमीगले आम भेलोसिटीटा बढ़ी जाए प्रेसर कमी जाए बुझी ना नहीं जो एरिया बढ़ीज प्रेसर बढ़ीज भेलोसिटी कमीज बुझी ना नहीं यही बाटे जो जीव गलापर ये आमर कौन है प्रेसरटा डिक्रीज होगला जेहेतु डायमेंशन कम अच्छे अधिका अच्छे से आमर ये प्रेसरटा डिक्रीज होगला तापर आमर अच्छे एक्सपेंशन भाव दे कौन कर जीव जाकि इभापोरेटर कतरे पहुँचो ये इभापोरेटर कौन ना इभापोरेटर चैम्बरटा आमर कौट थाए ना रेफ्रिजरेंटर भीतर है जो थाए चैम्बरटा से आइस चैम्बर पाखे कौन थाए इभापोरेटर चैम्बर तो यार मुख्य तो दुईटी काम कौन ना ये लिक्विड रेफ्रिजरेंट को भेपर करेबो केमिति द हीट ये कौन करिवो जो भीतर आम जो हीट गुड़ा अच्छी से कौन करिवो अब्जर्व करिवो जहाँफल कि ये लिक्विड रु भेपर को कौन करिवो चेंज हो तापर इभापोरेटर आसो कौन आसो लो प्रेशर लो टेम्परेचर भेपर हो पलि आस भेपर कहीं बुझीपार कहीं ना ये हीटा को अब्जर्व कला जहाँफल कि ये कौन कला ना लिक्विड को भेपर को कन्वर्ट होगला तापर ये कौन कर लो प्रेशर थी किंतु यार कौन है लाटेंट हीट अब्जर्व कला जहाँफल कि ये कौन कला ना फेज चेंज करदेला कौन है लिक्विड रु भेपर को चेंज होगला तापर तार आसला कौटी की ना कंप्रेसर पाखक ये आमर गोटे साइकिल कंप्लीट होगला तुम विजुअलाइजेशन कर दियो भलसे बुझी पार थैंक यू।